आज के वीडियो में रहेगा TZA5000 जो कि ऑडियो रेंजर वालों का है। इसमें क्या फॉल्ट है चलिए देखते हैं। इसके अंदर 6 एक साइड में और 6 दूसरी साइड में, यानी 12 ट्रांजिस्टर का यूज़ किया है। 5200 या 2SC 5200 है। 6 जोन बी के लिए लगाए हैं, 6 जोन ए के लिए लगाए हैं। तो इस एम्पलीफायर की जोन ए में फॉल्ट है। जैसे कि आप देख रहे हैं दोनों ही साइड का पावर इंडिकेटर ऑन है रेड कलर का, और इसमें मैंने आउट स्पीकर नहीं लगाया है अभी, क्योंकि LED इंडिकेटर से पता लग जाता है आउटपुट लेवल कितना निकल रहा है। जैसे कि आप देख रहे हैं ग्रीन इंडिकेटर है, तो ये जोन बी है जो अच्छा चल रहा है, 0 dB तक आउटपुट जा रहा है नॉर्मल सेफ मोड में भी। और इसका जोन ए चेक करेंगे। जोन ए का आप देख रहे हैं जैसे मास्टर वॉल्यूम ऑन करते हैं पावर इंडिकेटर ऑफ हो जाता है। म्यूज़िक बीट के साथ इसकी पावर दबती चली जाती है सेट। यही इसमें फॉल्ट है। साउंड आउटपुट 0, किसी भी तरह का कोई साउंड आउटपुट नहीं दे रहा है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। म्यूज़िक बीट के साथ पावर अप डाउन चल रही है, और इसमें से आउटपुट लेवल यानी साउंड बिल्कुल 0, किसी तरह कोई साउंड नहीं निकल रही है। ये जोन ए का ड्राइवर बोर्ड है और ये दूसरा जोन बी का, और ये इसके हीटसिंक में ट्रांजिस्टर्स लगे हैं। जोन ए के और बी के दोनों एक ही हीटसिंक में लगाए हैं। इसके अंदर जापान का मोस्ट ट्रांजिस्टर है, जापान 2SC 5200 जो मेड इन जापान है। एक ट्रांजिस्टर ये है आपका और एक अगला दूसरा, जो इसमें 2 ट्रांजिस्टर ख़राब निकले हैं। और इसके अंदर जो फॉल्ट है अभी बराबर बना हुआ है वही फॉल्ट। ये जोन ए है इसका ए साइड, और ए साइड का ट्रांसफार्मर ये है, और दूसरा बी साइड ये है, और बी साइड का आउटपुट ट्रांसफार्मर ये है। तो इसको आउटपुट ट्रांसफार्मर को बाहर निकालना है। इसमें जो फॉल्ट आ रहा है वो ट्रांसफार्मर का आ रहा है। ट्रांसफार्मर निकाल करके अगले पार्ट में मैं आपको दिखाऊंगा कि आउटपुट ट्रांसफार्मर को कैसे चेक करते हैं, सही और ख़राब।